यह मासूम सी शक्ल का हवसी कुत्ता जो अपने ही मालिक की भेड़ के साथ रिलेशनशिप बनाना चाहता है। दरअसल ये कुत्ता वैसे तो रेंज पर भेड़ों को संभालने का काम करता है, लेकिन जैसे ही इसकी नजर अपनी मनपसंद भेड़ पर पड़ती है, इसकी नीयत खराब हो जाती है और फिर ये उसके साथ उल्टी सीधी हरकत करने की कोशिश करता है। बावजूद इसके कि घर पर इसकी बीवी इसका इंतजार कर रही है, ये घर जाकर उसे प्यार नहीं करेगा, उल्टा उस पे तो गुस्सा करता है और बस हमेशा भेड़ के बारे में सोचता रहता है। जिस कारण अब मालिक मजबूरी में भेड़ को नुकीला सुरक्षा कवच पहना रहा है ताकि भेड़ की इज्जत बची रहे, जिससे फिलहाल तो काम चल रहा है, लेकिन इस दरिंदे को देखकर मुझे नहीं लगता ज्यादा दिन भेड़ इससे बच पाएगी।